मौसम विभाग ने सिर्फ बारिश की चेतावनी दी थी, हमने तो पूरा एंटरटेनमेंट पैकेज शुरू कर दिया। कभी छत पर हवा का मजा, कभी आंगन में डांस और फिर पानी में छपाक छपाक। ऐसी बारिश रोज नहीं आती, इसलिए हमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। बारिश कम हुई, हमारी मस्ती ज्यादा हो गई। गांव की बारिश फ्री का वाटर पार्क। जब बारिश आए तो सिर्फ मस्ती होनी चाहिए। हमने सोचा घर में क्यों बैठे हैं, छत पर हवा का, आंगन में डांस और फिर पानी में फुल मस्ती। बारिश देखकर हमारा बचपन ऑटोमेटिक ऑन हो गया। मौसम ने कहा एंजॉय करो, हमने कहा चैलेंज एक्सेप्टेड। बारिश में भीगने का मजा ही अलग है, बाकी सब बाद में। आज की रील नहीं, आज की फील है। गांव की बारिश और हमारी मस्ती दोनों फुल ऑन है।